आज हम बनाने जा रहे हैं कफ कोल्ड रेमेडी। गैस ऑन कीजिए, पैन रखिए, इसमें 2 कप पानी के डाल दीजिए। इसमें 1 टुकड़ा अदरक, 1 मोटी इलायची, 2 हरी इलायची, काली मिर्च और 2 लौंग डाल दीजिए और इसे बॉईल होने दीजिए। कप लीजिए और उसमें 1 चम्मच हनी का डाल दीजिए। 1 से आप हाफ भी 1.5 भी कर सकते हैं। पानी अच्छे से बॉईल होने लगा है। जब 1 कप रह जाए तो इसी कप में डाल के ये रेमेडी हमारी रेडी हो गई है और ये कफ और कोल्ड के लिए बहुत ही अच्छी रेमेडी है। अगर ये रेमेडी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।